खेत को तो काम हो गया सरो, अब जाकर रोटी खा लिया फिर जा से दोबारा खेत खुदी खादी काट लियांगा। पग दो ही चल आई जना पर नहीं जन कितनी गोरी अब देख धुआं मत मार मार के काली होगी गैस भरार को दे मर गयो आज से जना आज बात कर से यार रोटी रोटी लेकर जा। अरे तू सीधी आ गए खड़की रोटी कौन चलानी के गैस भरा दो कौन ही मार धुआं मत मारी जा मेरे तो क्यों कौन मारी जाए राजा की बेटी है कि तू मारी जा कौन धुआं फिर मेरे वहां बाजार में रेडियो में हड़ा टिबड़ी हम गोरे ढाड़ दे गोरे इधर पिंपल पूछती तेरे लारा आगे हड़ काली होगी धुआं माथो माथो मार मार के। अरे मैं भी तन ध्यान है कि पहले सलमान खान पर को तो तेरे लारा आगे जॉनी लीवर पर को हो गयो मां पंग करम फुटिया दियो तन ढूंढियो के बाप रिपियो एक कौन दियो नहीं दाई जग मां बाप तो सारो के दियो लखड़ धारा को नहीं उदी नहीं थाप की चौक टकड़ी जाए बता दे बनी फिर फूल मत्ती जबान और लड़ावे आ चप्पल देख ली गाल पर मारना से कर दूंगा मैं। तू तो रहन दे कदी मुठियो साड़ी द्राई के मेरे भाई ने कह दियो पित्तल भर देओ तेरे शरीर में। अरे रहन दे तेरते तो ठीक है तेरे भाईन बीच में ना लिया कच्ची बढ़िया बारी साइड पन्नो करेडी टोटा कर दूंगा मैं बांगा मेरे ताई तो ठीक है जे मेरे भाई ताई गयो तो मुक्का किला 5 को पड़ गयो तो जरा आपड़े ली बारे है ना आ चप्पल देख ले फुंपू ओ लो काट फुंपू आजो आजो आओ आओ फुंपू जी आओ आजो भाई लगा फुंपू जी खुश रहे पकड़ लगा फुंपू जी जीन तो रहे आजो फुंपू जी बैठो जा तू यहां कच्चा बना ले बनाऊंगी और बेटा ठीक है सब। हां वो सब ठीक है फुंपू जी 1 लाख किया है वो बुआ को नहीं ऐसा के अब के बताऊं बेटा तेरी बुआ मन छोड़ के बाजगी किंग लारे बाजगी फुंपा जी दिल छोड़ गांव वाला सुखरा में नहीं भी ला रहा है बाजगी बेटा कोई बात को नहीं ना मैं मार लियो केडो ही ना ले दो दे पर चुप रह जाओ दिल छोटो ना करो कोई नहीं सुना है कि चाल लिया दबा दो फुंपो जी थकेड़ा है चाह तो बेटा कोई बात को नहीं 2 दिन हो गए बेटा रोटी कौन खाई के खाओगे फुंपा जी बेटा ज्यादा की कौन खाऊं शाही पनीर और रुमाली रोटी बनवा ले रुमाली रोटी के हां लगी लिया चा दबा दो फुंपो जी है थकेड़ा अरे लाऊं तो लिया एक तो और एक और आगे रुमाली रोटी और चाहिए बाप होटल खोल रखे जाने नहीं फुंपा जी थे नहीं टेंशन ना लो मैं हूं नहीं मैं जते जीव तो थे टेंशन ना लो थे कोई नहीं अब बचा आगे चा पी लो थे आराम है जो चा लो चा आगे जा तू आपने यहाँ का रुमाली रोटी बना दे फुंपा जी वास्ते 2-4 एक मेरे तो बरत है खाली मैं तो लड़ी जा मुंडे पी लो फुंपा जी थे गटा को पी लो फुंपा जी हैं अरे हाँ बोल के डावड़ी अरे तेल डफम पर रुमाली रोटी मांगे तुम बेबाप होटल अरे ओला बोल सुन ले सी वो बाप तेरो तू बना ले की है जो कोई बना बनू ले तो ही कौन नहीं करे अरे तू घास की बना ले तू बना तो सुरी की 2 परांठा देना उसी बिना देना उसी मेरे कौन नहीं वे मां मेरी मैं व्यवस्था बिठाऊं तू चुप रहे मर जाऊं लड़का मर गया बिल्लिया चालू हो गया दबा दब लिया चल नैन मटका करती ले बेटा तो हम पाजी खाओ रोगो तो बेटा सब्जी बड़ी स्वाद बनाई है बेटा थोड़ी और ले आनी है और क्या हाँ बेटा हाँ फुंपा जी ले जल्दी ले तो बात बेटा और ले आनी रोटी सब्जी हाँ फुंपा जी ले जल्दी ले तो बस सब्जी दिखाऊंगा बेटा
बोले बोलो बैठ बिना जगह पर जाए बिना जगह पर जाए कट अरे मर रे फुंफड़ बात बुआ ही खेड़ो छुड़ागी मैं किन्ने खेड़ो छुड़ाऊं एक को मेल तो कसम सब्जी खा लो रे। सब्जी कौन नहीं देखती खाली होगी अरे बोला बोल फुंफड़ सुन लिया को तो फुफड़ सुन लेगा तो मैं केक दूं अच्छो पालना पड़े अरे वो एक देन है ये कौन रामू, हाँ हाँ फूफा जी अरे रहने दे बेटा, बस पेट भर गया मेरो। भर गयो के ले खेड़ो छुट्टियो कोई नहीं अब तू बस कर जा ले तू मन चलावे के रोटी का मुकेगी चल रहने अब आवा नींद सुआ। अरे दापू ओह नो है ना फुंफड़ खाते कोई रोटी वाला जुगाड़ करा रहे मेरे तो कौन नहीं है क्या मैं तो की अक तो तू के गई अक तो गयो मैं ला ला का डंगो देखो तो मेरे कने एक स्वाद है के प्लान है क्या आइडिया दियो चलो कोई नहीं कोई ठीक रही कर दो ठीक अठी मन ध्यान हो और खटी गोला दे अठी इलाज की ओ मर जानो अठे सुत्तियो आगेर अरे तू खटू आगी मैं बताऊं आजा आजा फुंपो भाज किया गया फुंपो तो बाज गयो पना बुआ और आगे दाल देंगे खाते हुए राम राम बुआ कोई नहीं बुआ जो बैठो वो बाज गयो कमीनो पर बुआ फुंपो तुम्हारे केवा क्या सुखिया सरपंच आगे थे बाज गया नहीं बुआ थारे मेटर के हो गयो मेटर तो बताओ के बताऊं बेटा तने सुने हाँ तो जी थाल लेस तेरी दिया घरे मंगाई है आ बेटी ले जा कर लियो बात है आओ जी बा नहीं जी की गरम है गरा जी की है ना हाथ लगा के देख ले गरम हुआ को नहीं हुआ। आओ जी बा कपड़ा वाली इस्त्री चाहिए बात ना बिना कपड़ा दिखाएगी अरे ताऊ बा कपड़ा वाली प्रेस चाहिए अच्छा प्रेस के पहला के तो नहीं हाँ बा जा ले हाँ आई बा जा अरे कराटा बंद कर दे कराटा हमारा जिया कुंभकर्ण की मां सुती है रुक मैं बताऊं तने मर्द पशु उठाने वालो नंबर ओ जी हेलो मर्द पशु उठाने वाला बोलोगे
हमारे घर एक पार्टी हो मर गयो। जल्दी आ जाओ। हाँ ठीक है, जल्दी आओ। ठीक है। वाह पंपे मौज कर दी, बुला लियो कोटोड़ करी। ले जा फटाफट ले जाए। भाई जी को चमड़ा हटी उतारूंगा, डरोड़ी में ले जाके उतारूं। चांबर तो तू उतार ली कटा भी, पर मेरे ला 2000 रुपया दे दे। नेरता बाकी आ मेरी 30,000 की डायमंड खागी। कितना दूं थाने फिर? 2000 रुपया दे दे मन मेरा तो। ला जल्दी कर। ये 100 का 20 नोट है। ठीक है, ले जाए ना, ले जा जल्दी। चकाओ सही थोड़ा सा बात बीच में पिन है। वाह पंपे तैं तो पूरी बुआई चका दी। देख ले बेटा, इतो कमीनो है तेरो फुंपो। इतो कमीनो फुंपड़ है।